Hi guys, so one of my subscribers who is from college messaged me a few days back on my Instagram that भैया आजकल आप college की videos नहीं बनाते हो and yeah I agree and it's my fault that I have not been making a lot of college videos because इस channel पे mostly मैं 11, 12 की बात करता हूँ और even जो skill वाला channel है even that is focused more on money and business side of things okay so I think the mainstream or the core college mentorship thing is missing from my channel so I will try to make more videos of those so if you want to let me know what type of content you want you can message me on my Instagram link is in description you can follow me and DM me there or you can let me know in the comments as well but I will be making regular college videos from now on and even a bit of computer science maybe so let's start this video is going to be about the top 10 tips for college students how you should be navigating your college life So I had a pretty successful college life. I graduated early. I graduated with great marks. I graduated with a company. I graduated with a lot of memories as well. So these are going to be based on my experiences. Okay. So the first tip which I have is that you have to study hard, but don't study all the time. Now I know some of you will find this very counterintuitive, especially since it's coming from my mouth. But इसके पीछे का एक logic है. वो ये है कि आपको देखो पढ़ाई अच्छे से करनी है बिकॉज ग्रेड्स मैटर ग्रेड से ही कंपनीज आपको सेलेक्ट करती है ग्रेड से ही आपकी फिल्टरिंग होती है और ग्रेड से हम सब्जेक्ट को भी समझते हैं लेकिन अगर हम केवल ग्रेड्स पे ही फोकस करेंगे ना तो उसका कोई यूज नहीं है अंडरस्टैंड दिस कि अगर आपकी लेट से 8+ GPA है ओके तो भी आप 90% इंटरव्यूज में बैठ पाओगे ओके और वहां पे कंपनीज एक बार इंटरव्यू में घुस गए आफ्टर दैट कंपनी सेलेक्ट बेस्ड ऑन योर स्किल राइट तो आप एक तो है कि आप 8 के लिए ट्राई कर रहे हो या चलो ज्यादा से ज्यादा 8.5 के लिए ट्राई कर रहे हो राइट अब उसके बाद 10 के लिए ट्राई करने का इट डजंट मेक मच सेंस अनलेस आप एकेडमिक्स में ही करियर बनाना चाहते हो बट मोस्ट ऑफ यू वांट टू गेट अ जॉब वांट टू मेक मनी वांट टू स्टार्ट योर ओन कंपनी समथिंग लाइक दैट राइट सो फॉर यू गाइस इट इज नॉट रिकमेंडेड दैट यू फोकस टू मच ऑन योर जीपीए की भाई 10 में से 10 ही लानी है फोकस स्टडी हार्ड गेट गुड ग्रेड्स लेकिन इतना ज्यादा फोकस करोगे तो बाकी चीजें रह जाएंगी विच आई विल बी टॉकिंग अबाउट लेटर ऑन द सेकेंड एडवाइस विच आई हैव फॉर यू इज टू एक्सप्लोर थिंग्स अपार्ट फ्रॉम योर मेजर एज वेल Okay, so my major was computer science, but I also took courses in entrepreneurship. I also did a lot of courses in some other areas, like I did some humanities courses, I did some economics courses, I did some electrical engineering courses as well. तो कई तरह के मैंने courses किए थे, STEM की सारी fields से, mathematics वगैरह सब तरह के courses थे. Right? अब ये क्यों जरूरी है? Understand that once you get your job, you are not going to do the same kind of job for the entirety of your life. Most people are not going to. आप शायद join as a software engineer करोगे लेकिन बाद में हो सकता है आप sales या marketing में घुस जाओ या हो सकता है आप एक entrepreneur बन जाओ और अगर आप एक entrepreneur बनते हो then you need a lot of other skills. You need sales skill, you need business skills, etc. Okay? तो ये एक बहुत ही आपके पास एक अच्छा अर्ली एक्सपोजर मिल जाता है प्लस इट ऑल्सो हेल्प्स यू इन अंडरस्टैंडिंग वॉट यू एक्चुअली वॉन्ट टू डू इन योर लाइफ तो प्लीज ट्राई टू लर्न मोर थिंग्स The third tip which I would give especially to non-coding related branches students, okay, especially to engineering students, वो ये है कि please try to learn coding in some form if you want better job prospects. I know a lot of people hate coding, but understand that coding is a very central thing to engineering. Even if you're a mechanical engineer, even if you're an electrical engineer, if you know coding, you will have better job prospects. And I'm not talking about software engineering jobs here. वो तो मिलेंगी ही, but even let's say you want to become an electronics engineer, वहां पे भी आपको वेरीलॉग वीएचडीएल ये सब की नॉलेज होनी चाहिए आप फिजिसिस्ट बनना चाहते हैं वहां पे भी मैटलैब फोर्ट्रान वगैरह ये सब आता है और ये सब कंपलसरी चीज है इनफैक्ट ऐसा भी नहीं कि तुम स्किप कर सकते हो राइट सो प्लीज बी गुड एट कोडिंग इट विल मेक योर लाइफ मच ईजियर और हो सकता है आप सॉफ्टवेयर साइड में भी घुस जाओ राइट विच इज लुक्रेटिव फॉर श्योर सो प्लीज डोंट बी अफ्रेड ऑफ इट आई विल बी मेकिंग मोर वीडियोज रिलेटेड टू कोडिंग एज वेल एंड या यू कैन चेक देम आउट सो दिस वॉज माई थर्ड एडवाइस माई फोर्थ एडवाइस इज गोइंग टू बी मोर ऑन द पर्सनल लेवल Try to make at least two friends who are really good friends of yours in college and try to have hundreds of connections. अब ये क्यों जरूरी है? देखो college में ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो अपने hostel में रहेंगे. So you need to have some people who genuinely care about you, who are like-minded and who you can talk to. Okay? अब ऐसा नहीं होने वाला है कि भाई जैसे movies में बताते हैं वैसे रिश्ते बन जाएंगे कि भाई एकदम ही भाई बन गए वैसा तो नहीं होता है लेकिन it helps if you know that there is someone who is going to listen to you. उससे काफी ज्यादा emotional support भी रहता है and even कई लोग साथ में पढ़ाई करते हैं और some people even start their own companies as co-founders ऐसी चीजें होती है right? So having two friends at least जो बहुत अच्छे हों बहुत जरूरी है and try to have a lot of connections as well. ऐसा नहीं करना है कि like you don't know who is going to become who right? जैसे मेरे कॉलेज के अंदर कोई बंदा आगे जाके डायरेक्टर बन जाएगा बहुत बड़ा कोई बंदा हो सकता है स्पोर्ट्स पर्सन बन जाए कोई बंदा हो सकता है बहुत बड़ा फाइनेंशियल सम ये
होते हैं ना इन्वेस्टमेंट बैंकर्स वगैरह, ये सब बन जाए, सम पीपल स्टार्ट देयर ओन कंपनी, सो यू डोंट नो हु योर बैचमेट्स आर गोइंग टू बिकम, सो प्लीज ट्राई टू स्टे कनेक्टेड विद देम. ऑलराइट, सो दिस इज माय फोर्थ टिप. माय फिफ्थ टिप इज गोइंग टू बी कि आपको ट्राई करना है कि आपके कोई कॉम्पिटिटर्स भी हो. डोंट बी इन अ वॉइड कि आप बस खुद ही अपने आप से ही चल रहे होगी, भाई हमारा कोई कॉम्पिटिटर नहीं है. ओके, इफ़ यू लुक एट पीपल हु आर इन क्लास 11, 12, द जेई किड्स, ओके, उनके बीच में काफ़ी कॉम्पिटिटिवनेस वगैरह रहती है और एंड इट फ्यूल्स अ लॉट ऑफ देयर ड्राइव फॉर गेटिंग बेटर मार्क्स. ओके, सो इफ यू हैव सिमिलर कॉम्पिटिटर्स इन योर कॉलेज देन इट रियली हेल्प्स. एंड आई एम नॉट गोइंग टू से कि अभी आप उसको एज एन अनहेल्दी वे में या ऑन अ मार्क्स बेसिस देखो. डोंट कम्पीट ऑन द बेसिस ऑफ मार्क्स इन कॉलेज, राइट? यू हैव टू कम्पीट ऑन द बेसिस ऑफ करियर्स, कि हम किस तरह का करियर बनाना चाहते हैं. यू शुड हैव समवन हु यू कैन लुक अप टू, हु यू कैन कम्पीट विद. इट रियली हेल्प्स लॉट. इट डजंट हैव टू बी फ्रॉम योर कॉलेज, ओके, इट डजंट हैव टू बी फ्रॉम योर कॉलेज, इट कुड बी एनीवन, इट कुड बी मी और एनीवन, कि भाई ये बंदा है, हमें इसके जैसा बनना है या इससे बेटर करना है, समथिंग लाइक दैट. माई सिक्स्थ, आई थिंक सिक्स्थ, आई एम ऑन द सिक्स्थ पॉइंट. माई सिक्स्थ पॉइंट इज गोइंग टू बी कि प्लीज ट्राई टू डू समथिंग ऑन स्टेज. ओके, एंड वाई दिस इज इम्पॉर्टेंट इज बिकॉज आई नो इट डजेंट मेक मच लॉजिकल सेंस, बट इट रियली हेल्प्स यू डेवलप योर पर्सनैलिटी, इफ दैट्स थिंग टू से. एंड एज यू प्रोग्रेस इन योर करियर, आप जब बड़े रोल्स में जाओगे, लेट से 10 साल बाद, बिकॉज यू विल बी ज्वाइनिंग फॉर्म दिस अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर या एक एनालिस्ट वगैरह ज्वाइन करोगे, लेकिन बाद में आपको प्रेजेंटेशन देनी होंगी. बाद में एज यू ग्रो यू विल बी मैनेजिंग 50 पीपल, 100 पीपल. इफ यू स्टार्ट योर कंपनी यू विल बी मैनेजिंग अ लॉट ऑफ पीपल, राइट? यू विल बी टॉकिंग टू पीपल लाइक आई एम डूइंग राइट नाउ. सो उसमें अगर आपकी एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल है, देन इट हेल्प्स अ लॉट. इफ यू हैव स्टेज फियर, इफ यू आर नॉट कॉन्फिडेंट इन स्पीकिंग टू अ फ्यू पीपल, देन इट मेक्स लाइफ अ बिट डिफिकल्ट, इट क्लोजेज डाउन सर्टेन डोर्स, राइट? सो प्लीज ट्राई टू डू समथिंग ऑन स्टेज. माई नेक्स्ट एडवाइस इज गोइंग टू बी दैट प्लीज ट्राई टू स्टार्ट योर ओन बिजनेस और स्टार्टअप इन कॉलेज. आई नो सम ऑफ यू आर गोइंग टू से कि वाई शुड आई वॉन्ट टू स्टार्ट अ स्टार्टअप, मुझे कंपनी नहीं स्टार्ट करनी, आई डोंट वॉन्ट टू डू ऑल दैट वर्क, मुझे अपना खुद का ही कुछ करना है. बट प्लीज अंडरस्टैंड, सॉरी, मुझे तो जॉब ही करनी है, ऐसा कुछ. प्लीज अंडरस्टैंड दैट आप अगर कोई अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं ना कॉलेज में, तो देयर कैन बी टू सिनेरियोस. फर्स्ट ऑफ ऑल है कि वो फेल हो जाएगा. तो इवन इफ इट फेल्स, इफ यू ट्राई टू स्टार्ट योर ओन बिजनेस, इट विल टीच यू अ लॉट ऑफ थिंग्स. ओके, जैसे कि आप ये सीखोगे कि प्रोडक्ट बनाया कैसे जाता है, मार्केट रिसर्च कैसे की जाती है, प्रोडक्ट को लॉन्च कैसे करना है, ठीक है? आप इवन एक वेबसाइट बनाओगे तो ब्लॉगिंग करना, वेबसाइट बनाना, वेब होस्टिंग खरीदते कैसे, ये सब चीज़ें सीखोगे. कितने रुपए लगते हैं उसके, डू यू हैव एनी आइडिया academus.com जैसे है उसको रन करने में कितने पैसे लगते हैं, राइट? तो ये सब चीज़ों का आइडिया मिलता है, मार्केटिंग का आइडिया मिलता है कि भाई हम सेलिंग कैसे करते हैं, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है. एंड इफ यू हैव सीरियसली वर्कड ऑन अ स्टार्टअप आइडिया फॉर अ फ्यू मंथ्स या फॉर अ ईयर और टू, और आपने सीरियसली कुछ सेल्स किए, इवन इफ इट फेल्ड, इवन अगर तुम कुछ 10,000, 20,000, 1,00,000 रुपये कमा पाए हो और वो फेल हो गया, इवन लॉस भी खाया, अगर तुम्हारे रिज्यूमे में लिखा हुआ है कि भाई मैंने xyz.com या xyz मैंने स्टार्टअप स्टार्ट किया विच मेड दिस रेवेन्यू, हमने इतने लोगों की टीम थी, हमने इतने महीने काम किया, इफ एनी एम्प्लॉयर विल सी दिस, वो तुमसे उसी समय इंप्रेस हो जाएगा. ओके, क्योंकि वो शो करता है दैट यू हैव डन हसल, आपने ट्राई किया है एटलीस्ट कुछ अलग करने का, एंड यू हैव व्हाट इट टेक्स टू इनिशिएट न्यू थिंग्स, राइट? और अगर चल जाता है बिजनेस वेरी गुड, तो आपको प्लेसमेंट की भी जरूरत नहीं है, राइट? यू कैन लिव योर ओन लाइफ ऑन योर ओन टर्म्स लाइक आई डू, राइट? तो स्टार्ट अ स्टार्टअप, स्टार्ट अ बिजनेस, इट विल टीच यू अ लॉट. माय नेक्स्ट एडवाइस इज गोइंग टू बी रिलेटेड टू हेल्थ. ओके, प्लीज ट्राई टू मेक श्योर दैट आप कॉलेज में रेगुलरली एक्सरसाइज करें, कुछ वॉकिंग वगैरह कुछ तो कुछ करते रहें. ओके, बिकॉज कॉलेज में क्या होता है कि व्हेन वी आर आउटसाइड वी ईट अ लॉट ऑफ जंक फूड, एंड जैसे जो कोडिंग रिलेटेड या जो इंजीनियरिंग की इवन ब्रांचेस होती है उसमें कोई फिजिकल एक्टिविटी एज सच है नहीं. ओके, स्पेशली जैसे सॉफ्टवेयर साइड में, तो इट्स वेरी ईजी टू बिकम फैट एंड ओबीज, एंड इवन आई गॉट अ बिट ओबीज इन माई सेकेंड ईयर और समथिंग लाइक दैट. फिर मैंने अच्छे से एक्सरसाइज वगैरह शुरू किया था, थोड़ा मैं रनिंग वगैरह किया करता था सुबह, थोड़ा बहुत वेट लिफ्टिंग वगैरह भी चालू किया. अभी तो लॉकडाउन में थोड़ा स्लो हो गया था बीच में, बट स्टिल इट रियली हेल्प मी अलॉट. उससे मेरी प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हुई थी और इट मेड माई लाइफ मच बेटर. ओके, आई इवन टूडे मैंने अभी सुबह थोड़ी एक्सरसाइज की थी. सो प्लीज डू दैट अलॉट. ओके, ट्राई टू डू दैट, क्योंकि आप थोड़े बड़े हो जाओगे ना, आप ग्रेजुएट होकर जब आप कॉलेज में जाओगे, सॉरी जॉब के लिए जाओगे, देन यू विल रियलाइज दैट इट बिकम्स मच डिफिकल्ट टू रिकवर फ्रॉम डैमेज डन इन कॉलेज. जैसे अगर आप कॉलेज के अंदर एकदम ही पूरे टाइम पार्टी मोड में रहे, बहुत सा खाते रहे, तो अभी आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा फैट वगैरह हो जाएगी, बट आफ्टर अ टाइम यू विल नॉट बी एबल टू गेट रिड ऑफ दैट फैट ईजीली, क्योंकि हमारी बॉडी का मेटाबॉलिज्म भी स्लो होने लग जाता है एज के साथ, राइट? So please try to avoid it at the very onset. All right.
My next advice is going to be to pick up a few productive hobbies. Okay, so for example, when I was in IIT, third year mein jab main tha, I used to play football quite a lot. Main roz almost 30-40 minutes football khelta tha. And see, now that I am not in IIT, I miss that ground. Okay, kyunki mere aas paas koi ground nahi hai. So aapke college mein agar grounds hai, swimming pools hai, या रनिंग ट्रैक वगैरह है, दीज आर प्रिविलेजेस. ओके, ये आप जब कहीं और जाओगे हो सकता है नहीं भी मिले. सो प्लीज़ यूटिलाइज देम. अभी तो हालांकि लॉकडाउन वगैरह है, सब बच्चे भी घर पे हैं. सो या आप जब वापस जाओगे तब ये एडवाइस आप फॉलो कर सकते हो. सम मोर प्रोडक्टिव हॉबीज कैन बी रीडिंग, है ना. इसके अलावा जिम वगैरह ये सब कर सकते हो. दीज आर सम थिंग्स जिससे आपको काफ़ी अच्छा भी फील होता है. दीज विल हेल्प यू ग्रो एज वेल. बुक्स वगैरह रीड करना, ऑडियो बुक्स वगैरह सुनना, दीज आर रियली गुड हॉबीज टू हैव. एंड बुक्स डोंट हैव टू बी कि भाई तुम्हें एकेडमिक्स की बुक ही पढ़नी या सेल्फ हेल्प या वो सारी बुक्स ही पढ़नी है. यू कैन ऑल्सो रीड सम फिक्शन बुक्स वगैरह, उससे भी इट्स अ गुड हॉबी टू हैव टू रीड. ओके, माई नेक्स्ट एडवाइस इज गोइंग टू बी दैट वेंस यू इन कॉलेज, प्लीज ट्राई टू, आप थोड़ा बहुत ट्रैवल और वो सब कर सकते हो. ओके, बिकॉज बाद में जब आप थोड़े से बड़े हो गए ना, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ेगी एंड यू विल नॉट गेट दैट मच टाइम. अभी तो हालांकि कोरोना चल रहा है तो अभी तो क्या ही करोगे, बट जब ये सब चला जाएगा, ओके, फ्यूचर में कोई देख रहा हो देन यू कैन ट्राई दीज थिंग्स. सो व्हेन आई वाज इन कॉलेज मैं बहुत ज़्यादा घूमने वगैरह नहीं जाता था, बट जब भी मैं गया मुझे बहुत अच्छा लगा था एंड इट मेड अ लॉट ऑफ गुड मेमोरीज फॉर मी. राइट, तो ये सब चीज़ें भी करनी है. डोंट ओवरडू इट. ऐसा नहीं कि भाई हर संडे को निकल गई कहीं बाहर कहीं जाने, दैट इज ऑल्सो नॉट गुड बिकॉज यू वुड नॉट बी एबल टू फोकस ऑन योर कॉलेज और योर करियर. बट ट्राई टू डू इट टू सम एक्सटेंट. ओके, एंड माई लास्ट एंड फाइनल टिप, which is very cliche but it is very important, that is ki please do what your heart says but have some backup as well. Don't indulge in something ki bhai nahi pasand hai to bhi kar rahe ho. So I have seen a lot of people who join CS just because unko CS chahiye thi ya mil rahi thi and they don't have any interest in CS aur banane ki koshish bhi nahi karte, and phir fourth year tak jaate jaate unko na to coding sikhne mein aati hai na they are not able to do anything, unko placement bhi nahi milti and then they curse themselves ki ye kya kar liya. Ya even if they manage to get placement या इस तरह का कुछ हो भी जाता है तो भी दे डोंट लाइक देयर जॉब. सो डोंट डू समथिंग विच यू डोंट लाइक. ओके, ट्राई टू डू समथिंग विच यू रियली एंजॉय. ऑल राइट, ये करना इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है. ठीक है, आप पैसे के लिए कुछ हद तक ऐसा काम कर सकते हो जो आपको पसंद नहीं है, बट आफ्टर अ पॉइंट इट विल रियली किल यू फ्रॉम द इनसाइड. ओके, अब यहाँ पे एक पॉइंट ये भी नोट करना है कि ऐसा नहीं करना है कि भाई इफ़ यू हैव सम हॉबी उसी में जाके कूद गए कि भाई आज तो मैं म्यूजिशियन ही बन जाऊँगा, बिकॉज दैट माइट नॉट हैव अ गुड फाइनेंशियल बैकिंग. So you have to have a balance here. Make sure that if you are following your passion, if you're following your heart, it has a good financial plan as well, because finances are very important for future. It is one of the most important resources in your life. So you can always try out a balance. You can do a day job which pays you good money and then on the side you can develop your side hustle or passion or whatever you want to do, and wait for the day when it overtakes your day job. So these were some of my tips, and if you want to learn more things about college, if you want to learn things like coding, machine learning, business, entrepreneurship, design, etc., then you can always check out Acadboost skill courses which are linked in the description. These courses are available at very affordable rates, kuch few hundred rupees ke, and all of you can take them and it will really help you learn a lot of things. Inke andar explanation hai na, wo ekdam apne ऐसा लगेगा कि तुम्हारा कोई सीनियर तुम्हें पढ़ा रहा है एकदम प्रॉपर हिंदी में, और इट्स जस्ट लाइक द वे आई एम टॉकिंग. ओके, सो द पीपल हैव मेड दिस कोर्सेज, दे आर रियली गुड एट देयर ट्रेड एंड काफी अच्छे कोर्सेज हैं. मैंने पर्सनली इनको मॉनिटर किया है कि भाई इनकी क्वालिटी अच्छी हो. सो चेक देम आउट, लिंक इज इन डिस्क्रिप्शन. इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज प्रेस द लाइक बटन, सब्सक्राइब टू द चैनल. आई विल मेकिंग अ लॉट ऑफ वीडियोज फॉर कॉलेज स्टूडेंट्स एज वेल. ट्राई करूंगा कि वीक में एक वीडियो डालू मैं. आई विल मेकिंग समथिंग रिलेटेड टू कोडिंग, समथिंग रिलेटेड टू जनरल कॉलेज एडवाइस एटसेट्रा. बिजनेस रिलेटेड या स्टार्टअप रिलेटेड जो बातें हैं वो मैं सेकंड चैनल पे करूंगा. ओके, ऑन एकेडमिक स्किल चैनल, एंड इवन दैट चैनल इज गोइंग टू हैव अ रीब्रांडिंग बिकॉज आई एम स्टार्टिंग अ न्यू कंपनी इन दैट स्पेस, तो वो उसके अकॉर्डिंग रीब्रांड होगा. सो लेट्स सी हाउ थिंग्स टर्न आउट. थैंक यू फॉर वॉचिंग. ऑल द बेस्ट, टेक केयर.